हेलो फ्रेंड वेलकम बैक टू माई चैनल तो फ्रेंड जो हम मारकेट से 600 रूपे की 700 रूपे की एक गराम लेकर के आते हैं केसर ओही केसर आज हम 10 रूपे 5 रूपे में बनाने वाले हैं फ्रेंड बहुत ही कम सस्ते में बन जाती इतना महंगा तो आपको इस तरह से दो भू होता है उसको हम अच्छी तरह से निकाल लेंगे तो आप इसको निकाल करके अच्छी तरह से पहल दो लें और दो करके फ्रेंड आपको इसको ब्वाइल कर लेना है पानी में वाइल करने के बाद आपको पानी को पी लें तो काफी हमारे सरीर के लिए फायदा करता है फ्रे चल्च के स्थम्हाइब लें लिए जब भी आप उटा लाय तो पीलें तो यह पाइदा करता है तो जो जो फाइदा मुझे जनकारी था है आपको बता दी इसी तरह से जो थोल लेती हूं धोने के बाद हमें इसको थोड़ा सब आप साप कर देनी है और इसको हमें एक सीजर से कट कर लेने तो पहले आप अच्छी तरह से इसको धो लें, दो-तीन पानी से, यहाँ पर देखिए इसको हम धो लिए हैं, उसके बाद हमें यहाँ पर एक सीजर लेंगे, इसको हमें छोटा-छोटा कट कर लेनी है काफी जल्दी बन जाती है परेंड इसमें टाइम भी नहीं लगती है चोटा-छोटा कट कर gener लेनी है उसके बाद हम एक बर्तन लेंगे परेंगी एसंट छोटा बरतन लेंगे परेंटन मिठाईों पर तैegerनम गणा का लओब लोग ब्दूर नहीं कोовор पानी को डाल दोंगी फुट गलाउ-ला-पानी को इसके अंदर जो हम यहां पर निकाल करके रखे हैं भूटाका बाल करनसेल क जो हमारा है वसको हम इतार से मिक्से तरके 5 के लिए छोड दे थे उसके बाद में नपकिन पर निकाल लि Näreen यह यहां पर देखिए इसका पानी भी सुख गया है कितना अच्छा है बन करके हमारा तैयार हो गया फिरेंट तो मार्केट में इसी तरह से बनाई जाती है आपको मैं पहचान दिखाती हूं कि नकली केसर और असली केसर कैसे पहचान सकते हैं यहां पर यह नकली केसर में बना है तो में पहचान पर देखिए असली केसर में फूल बना होता है नीचे से थोड़ा सा मोटा दिखेगा पाट और उपर से हलका सा पतला रहता है तो यही अस्तमाल करते हैं कि काफी मार्केट में भी नकली केसर इस तरह से बनाया जाता है कीमाल हें मिलता है और यह कोई नुकसान की भी नहीं होता है यह हमारे सरीर के लिए काफी सारे फायदा मन होता है आपको मैं पाले हैं बता दी काफी बिमारेंगा करता है यहां पर बिमारी क्राइлон Cohen है तो नहीं है टेकिन मैं आपको दूद में डालकर करके दिखाती हूत कप में देखी इस तरह से हम डाल रहे हैं वीडियो आपको पसंद आगी फ्रेंट तो वीडियो को लाइक जरूर करेगा प्लीज पैंच चैनल वाली वरेंच चैनल को सब्सक्राइब